करना पड़ता है इनमें गाड़ियों में, ये वैसी गाड़ी है कोई। और इसमें सर्विस में आप क्या क्या करोगे? अभी देख के जाना क्या क्या करूँगा। है खराब तो हो रहा है सूंघना इसको। इसको धो भी दोगे? धुलाई अलग होगी, धुलाई बराबर में होगी। वो कितने रुपये ले लेगा फिर? 60 रुपये लेगा। 60 रुपये वो अलग पॉलिश से और धुलाई। बैठ लो आप बैठ लो, 5 मिनट बैठ लो, 5-10 मिनट चाय ला दो। कहाँ करवाया आपने? चेंज नहीं हुआ? हाँ चेंज हुआ। कितना लग जाएगा इसमें भी? चेंज कहाँ हुआ तुम कह रहे हो? अभी करवाया मैंने। अब ये मैं दिल्ली से रोजाना ऐसा हो जाता है ना, इसलिए हुआ वो। 3 महीने में ऐसी हालत हो गई हो। तो अब ये कितने का पड़ेगा? ये ऐसे आएगा 210 रुपये का या 220 रुपये का समथिंग। इसकी हालत ऐसी हो गई। ये धुआं निकल के भगेगा अब इसमें से। है? धुआं जो निकल रहा है ना ये, हाँ ये इसमें से अगर पार हो गया इसमें से कोई, हाँ तो अंदर इंजेक्टर में फंस जाएगा इसके। कार्बोरेटर नहीं है इसमें। हाँ। ये इसमें दिक्कत। सुराख होता है, जैसे बाल जाएगा हमारा, बस इतना बड़ा सुराख होता है इसमें ये जाके फंस गया तो दिक्कत हो जाएगी, तो बंद हो जाएगी। चेंज कर दो और क्या है, क्या कर सकते हैं। नहीं आप बता रही हो ना सितंबर में करवाया है। कराया है सही में, इसने फालतू के पैसे ले लिए इसका मतलब। कहाँ पर? ये वृंदावन में। वृंदावन में सही नहीं होता इसलिए तो मथुरा है। वृंदावन का तो काम ही अलग है। स्कूटर लेके कहाँ से आए? गोवर्धन। गोवर्धन से जितनी भी गाड़ियाँ सब यही होती हैं इनकी, गोवर्धन। छोटा मोटा कराते हैं खाली, वही ब्रेक करा लिया वैसे, बाकी नहीं कराएंगे। बाकी अब ये छोड़ के जा रहे हैं। समझ के इतना कम हो गया है। या तो डाला नहीं है उसमें, हो सकता है, डाला नहीं है। हो सकता है। तो भाई वृंदावन में मैंने करवाया था इसकी सर्विस, और सर्विस में भाई जो ऑयल डलती है, ऑयल भी इसमें कम डाला हुआ है, 900 ml डलती है। भैया ने दिखाया अभी 600 ml डली हुई थी, वो देखो 600 ml डली हुई है, 900 ml डलती है। तो ये तो स्कैम हो गया भाई मेरे साथ, यही दिक्कत है। गाड़ी दिल्ली की है, दिल्ली में होता तो करा देता बढ़िया से, बट ये समय लेगी। अब यहाँ हो जाए ठीक है, कर दे कम से कम अच्छे से। अभी डलेगी ये पूरी 900 ml की कैस्टर ऑयल। वैसे कौन सी सही रहती है, कैस्टर ऑयल सही रहता है या हीरो का?
जाएगी रे तुम एरिया में। अरे यहाँ ना बोल्ट गरम करके पैसे दे दिए तुम्हें के बोल्ट गरम करा का पैसे दे दिए बना लगा रहा हूँ और दोनों मना कर रहा है। भैया से पूछो अपने बड़े भैया से पूछो भाई। हाँ बोलने से क्या मतलब है? बड़े तो उन्होंने नहीं गरम करा ना। तो पूछिए ना आप, जब उससे पूछिए उससे भी पूछो अगले आदमी से, जब वो बता दे नहीं है तो फिर हम बात कर करेंगे। दे दिए बाहर यार क्या मंगाने की भैया मैं इतनी मतलब गाय को मंगा लूँ, तेरा बोल्ट गरम ना करा पैसे दे देंगे हम। तो उसका का बंदा वो तो काम के लिए ना कुछ जाना उसका कोई मतलब दे दीजिएगा तो। सावन में काम नहीं करते। ओए और इसकी ये वाली लाइट काम नहीं कर रही है। ये नई डलवाई थी बट पता नहीं क्यों ख़राब हो गई ये वाली। परमान ये हटा दी पैर से ब्रेक का वो ब्रेक जब पूछेगा फुल सर्विस के 600 रुपये है। सर्विस होती है उसमें। आपको क्या 100-150 रुपये में ही उछल जाता है। ये देखो भाई साहब, जिंदगी देखो। ये सब चीज़ें कर दी थी दिल्ली में बट यहाँ चक्कर क्या ना यार, आप तो जानते हो कि हाँ मुझको कैसे काम कराना है। हाँ, आके ये मिस्त्री बैठे हुए ना सामने, हाँ। उन्होंने काम खराब कर रखा है ऐसा। क्यों? कि हम 150 ले रहे हैं ना, हाँ, उसी चीज़ के लिए 80 रुपये 70 रुपये लेते हैं। अच्छा। मार्केट क्या है, सामान जब आप वहाँ से लोगे, ऐसी बात है, वहीं काम कराओगे वहीं से सामान लोगे, उसमें दौर बना देगा आप। वो फिर मिस्त्री को मिल जाते हैं। समझ गए। मार्केट वैल्यू गिरा रखी है। हाँ, अब यही ऑयल ओरिजिनल है, कहीं भी ऑल इंडिया चेक कर लो, यही ऑयल था आपको सामने मिल जाएगा। 150 रुपये का आता है डब्बा लोकल कैस्ट्रोल का। तो आपको क्या पता, आप तो बस ब्रांड देख रहे हो ना कैस्ट्रोल का। अंदर का माल कैसा है क्या पता, हम तो ट्रस्ट कर रहे हैं केवल। तो आप ऑनलाइन देख लो, खोल के स्कैन कर लो, अपने आप पता लग जाएगी आपको। इसको धुलवा लेना,
साफ हो जाएगी सब। कहाँ धुलवानी है? बगल में कौन सी? ये नहीं नहीं, पीछे पीछे, इसके पीछे। उसके पीछे है धुलाई वाला, एक आगे है। जाम होगा तो निकलवाना पड़ेगा, जाम होगा तो इनसे निकलवाना पड़ेगा। नहीं हल्की फुल्की कोशिश कर सकते हैं। मिलना तो मिल जाएगा ना। हाँ, सर्विस तो वही चल रही है अभी। लेट्स सी। इसकी हालत ख़राब हो गई है, टूट गया है ये। गौ माता नहीं तोड़ा है। घेर दिया था बाइक को मेरे। धुलवा भी लूँगा आज तो इसको। देखो ये डलवाया कैस्टर ऑयल एक्टिव 20 वॉट 40 मोटरसाइकिल इंजन ऑयल 900 ml का है। फ्री में कोई काम नहीं है। ये चल रही है सर्विस। जैसे लिए जैसे वैसे रखो। दीजिए ढक्कन। ये ढक्कन सड़ गया था इसका, वो नया डलवाना पड़ेगा। आवाज देख लो, आवाज देख लो। सही है, आवाज़ तो परफेक्ट। ₹730 की तो सर्विस हो गई भाई मेरी स्प्लेंडर की। अब धुलवा भी रहा हूँ, ये लग जाएंगे ₹60 और। लगा लेता हूँ, काफ़ी टाइम हो गया धोया नहीं है बाइक की मेरे। हालत इसकी पंचर है काफ़ी ज़्यादा। अपनी भी लग गई है लाइन में भाई गाड़ी। स्प्लेंडर है, मजाक थोड़ी है।
900 का तो इसमें मुझे लगता है इस बार सही चल रही है गाड़ी। पहले से गाड़ी अब बढ़िया चल रही है, ऐसा नहीं है कि ख़राब चल रही है, बढ़िया चल रही है गाड़ी अब। जिसमें ऑयलिंग कम पड़ रही थी वो ऑयलिंग सही हो चुकी है और उसकी वजह से मुझे लगता है काफ़ी अच्छा हो गया। और एक चीज़ बताऊँ, वृंदावन में मैंने इसको जो फ्रंट लाइट दिख रही है आपको, हेडलाइट अभी मैंने चेंज कराई, हेडलाइट चेंज कराई, ठीक है। उसने बल्ब ही चेंज करी बस। उस बंदे ने तो पूरी वो जो है ना ये पूरा वो लाइट ही चेंज कर दी। इतने बेवकूफ़ है यार, क्या बोलूँगा। यहाँ चलो ठीक है, ये तो कम से कम सही से किया। अभी इनकी धुल रही है, देन अब हमारी धुलेगी। बढ़िया से धुल रही है, मौज आएगी भाई। मेरे बाइक को ठंडी में ठंड लगने लग जाए अब। तो काफ़ी टाइम बाद भी तो नहाई है ना मेरी बाइक, तो नहा लेंगे। मेरी प्यारी धन्नो, दिल्ली वाली धन्नो, दिल्ली की है ना, दिल्ली वाली धन्नो इसलिए बोलना पड़ता है। देख लो भाई, ये देखो दोस्तों, ये जिस तरीके धो रहे हैं प्यार से, ऐसे मैंने तो नहीं देखा वृंदावन में धोते हुए। साला ऐसे ही धो देते हैं अगड़म बगड़म वो लोग। तो ये लोग पूरा पहिया और सब कुछ पीछे से लेकर के आगे तक अच्छे से साफ़ कर रहे हैं बिल्कुल। ये देखो कितने सही से साफ़ कर रहे हैं, ब्रश सब कुछ है इनके पास। धुल रही है। वॉश कराने मथुरा ही आना पड़ेगा वृंदावन से। थोड़ी दिल्ली जैसी सर्विस तो लग रही है मथुरा में, या नहीं पता नहीं। गजब तरीके से धो रहे हैं बिल्कुल, हर एक चीज़ डिटेल में। देख रहे हो, बिल्कुल साफ सफाई चल रही मस्त तरीके से। ऐसे तो मैं भी नहीं धोता हूँ, उस तरीके से धो रहे हैं ये लोग, देख रहे हो, गजब। चेन के जो पीछे लगता है उसमें भी इन्होंने धो दिया, बताओ, साउंड मार दिया ऐसे, देख रहे हो भाई। ये जगह अच्छी है, स्टूडियो के सामने वाली ही गली है, यहाँ ज़रूर धुलवा लो भाई बाइक वाइक। क्या बात है, देखो भाई धुल रही है। हाँ बढ़िया बढ़िया धुल रही है। भैया कहाँ से आ गए यार, मेरा बाइक धुलने दो। एक भी धुल गई है, अब ये पॉलिश हो जाएगी, मस्त लगेगी।